channel and welcome to one of my favorite videos ever, and that is the what's in my bag. I have my new purse right here. I hope you guys enjoy watching this video and let's get started. Okay, before I start this video, I want to talk about this really pretty look that I created. I posted a picture on my Instagram and some of you guessed the look like this. Have you recreated Geet's look from Jab We Met? And I was like, is it that obvious? So that means I did a good job. So before I show you guys what's in my bag, I will also show you guys how I recreated this look. And for that, I want to thank today's sponsor partner, that is Be Blunt. Be Blunt is a premium hair care and styling brand. I hope you guys like the look and let's see how I got it. Here is the look. This is Geet from Jab We Met. Okay, I'm going to use the Hot Shot range from Be Blunt and I'm also going to use their straightening brush. Jab tak wo heat up hota hai, I'm going to use the hair protection mist by Be Blunt. And ye mera favorite. इसको मैं पहले भी कितनी बार दिखा चुकी हूँ. दिस नॉट ओनली प्रोटेक्ट योर हेयर फ्रॉम हीट डैमेज बट ऑल्सो कंट्रोल्स frizz and it has a color protect formulation. This has a unique heat protect technology. तो इससे आपके बाल सारे जो heat है बाहर जो sun वगैरह ना उससे भी protect हो जाता है. I actually had no idea that Be Blunt is the brand that was behind all of these iconic Bollywood looks. So it's nice that I have all of these products and I can also now recreate these iconic looks that I've grown up watching. You just have to literally comb your hair with this. मैं तो ऐसे ही कर रही हूँ एंड उससे ही मुझे इतना अच्छा रिजल्ट मिल जाता है. पर अगर आप ऐसे सेक्शन बाय सेक्शन लेके करो ना तो उससे आपको और ऐसे स्ट्रेट लुक मिलेगा. दिस इज नॉट अ स्ट्रेटनर तो ऐसे स्टिक स्ट्रेट बाल नहीं होंगे आपके, बट एक ना वो नेचुरल जो स्ट्रेट लुक होता है वो मिल जाएगा. ओके, नाउ आई एम गोइंग टू ब्रेड दिस सेक्शन. मेक श्योर यू हैव बॉबी पिन्स विद यू. आई बॉल करके थोड़ा सा सेक्शन ले लो अपने हिसाब से, मैं इतना ले रही हूँ. ब्रेड इट नॉर्मली, फिर सामने से ये थोड़ा सा सेक्शन लिया, इसको ऐड किया, देन इसको ब्रेड किया, फिर यहाँ से एक थोड़ा सा सेक्शन लिया, इसको ऐड किया, फिर इसको ब्रेड किया, एंड यू जस्ट हैव टू कंटिन्यू द प्रोसेस. इट्स सुपर इजी, लाइक दिस इज लिटरली वन ऑफ द इजीएस्ट हेयर स्टाइल्स टू डू. सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई एम गोइंग टू टेक दिस बैक एंड आई एम जस्ट गोइंग टू सिक्योर दिस. Okay, this is the braided hair look. I love it so much. I think I did a very good job, to be honest. I'm very proud of myself. Okay, now I'm going to use the Hot Shot hold spray because I do have a lot of flyaways and I don't want this braid to move. So isko main acche se yahan pe spray kar dungi. It also gives an instant long lasting hold to your hairstyle and फिर ये इधर उधर ऐसे खराब नहीं होगा. I'm going to use the Hot Shot finish spray. इससे ना आपके बालों में एक बहुत अच्छी सी शाइन आ जाती है एंड दिस इज ऑल्सो समथिंग दैट यू कैन यूज ऑन योर कलर्ड हेयर. इट हैज़ अ कलर प्रोटेक्ट फॉर्मुलेशन. तो ना आपके बालों में ऐसे अच्छे से शाइन आ जाएगी ना. ओके, आई वोर सम हूप्स एंड मैं लिपस्टिक भी लगा ली है एंड दिस इज द फाइनल लुक. आई रियली लव द वे दिस हैज टर्न आउट. यू गाइज यू कैन सी द हैप्पीनेस ऑन माई फेस एंड दिस इज सच अ क्यूट हेयर स्टाइल. आप इसको किसी भी आउटफिट के साथ पहन सकते हो. यू कैन चेक आउट ऑल ऑफ द प्रोडक्ट्स दैट आई शोड इन दिस वीडियो इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. इफ यू गाइस वांट टू ट्राई द प्रोडक्ट्स एंड क्रिएट योर ओन आइकॉनिक बॉलीवुड लुक, डोंट फॉरगेट टू चेक आउट द लिंक्स इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. इफ यू यूज माई कोड राइट हियर ऑन beblunt.com यू विल गेट अ 20% ऑफ. एवरी टाइम यू बाय फ्रॉम देम, Be Blunt विल लिंक योर ऑर्डर टू अ वुमन दे एम्पावर विद संबा फाउंडेशन थ्रू द Be Blunt शाइन अकेडमी. देयर एम इज टू एम्पावर 10,000 वुमेन ऑल अक्रॉस द नेशन, विच आई थिंक इज एन अमेजिंग इनिशिएटिव. You can also get these products from Amazon, Nykaa and Flipkart. And now let me show you guys what I have in my bag. Okay, so this bag is from Charles and Keith. And one thing that I love about this is iska jo ye unique color hai and iska ye jo pattern hai. Now truly I don't have any bag like this in my collection. This is definitely a unique bag for me. Iska color na se brown greenish hai. Samne se zyada brown lagta hai but thode thode lights mein thoda sa green tinge bhi hai isme. टिंट भी है इसमें. ये जो इसका डिजाइन है ना, प्लीटेड डिजाइन, आई डोंट नो एग्जैक्टली क्या टेक्निकल टर्म है बट आई रियली लाइक दैट. यहाँ पे ये ऐसा इंक्लोजर है तो इसको बस ऐसे आपको बंद करना है एंड कैसा होता है, हाँ ऐसे करके बंद होता है. मैं कभी भी अपने बैग्स को प्रॉपरली बंद नहीं करती. आई नो दैट्स अ बैड थिंग एंड मुझे करना चाहिए. नाउ ये ऐसे स्लिंग में आता है एंड द रीजन व्हाई आई गॉट इट इन द फर्स्ट प्लेस इज बिकॉज ऑफ दिस डिजाइन. यहाँ पे ना ये छोटे छोटे ऐसे
pebbles hai kya hai, I don't exactly know, but this reminded me of my crystals. You guys know I love crystals. I have a collection of crystals and mere pure room mein, mere drawing room mein, har jagah mere paas crystals hai. So as soon as I saw this, I was just like, these are crystals and this is going to be my crystal bag. And it comes in a long strap like this, which I like. Now I think isko aap shoulder bag bhi bana sakte ho, uska bhi koi strap hoga, but I don't know where I kept it. Neither do I want to make this a shoulder bag because the whole charm of the bag is the crystal handle. Isko aap nikal bhi sakte ho, and agar aapne isko nikal diya, then you can carry it like a hand purse, like a clutch or something. So I think that this is a very versatile bag actually. You can use it in so many ways. And mujhe pehle laga tha ye bahut zyada chota hai, but it actually carries a lot of stuff. Now as always, all my bags have some kind of charm and keychain. So I have this one. This symbolizes BTS and army. I got this from Aurora Hope Pins on Instagram. Main description box mein dal dungi. They have like such cute BTS merch and unke paas aise different type of key rings wagera and keychains wagera hai. Agar aap चेकआउट करना चाहते हो, ऑल माई बैग्स कम विथ सम और अदर टाइप ऑफ की चेन, मोस्टली बी टी एस रिलेटेड, बट आई जस्ट लव की चेन. आई फील लाइक इट एड्स अ लिटिल पर्सनल टच टू माई बैग्स. ओके, फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, द मोस्ट अनइंटरेस्टिंग थिंग, दैट इज मेडिकेशन. नाउ दिस इज, वॉट इज दिस? दिस इज पैंटोसिड. You guys, I get indigestion and I get really bad like acid reflux. I think that's a typical bong problem. Like हमारे घर में डाइजीन, पुदीना एंड ये पैंटोसिड के इतनी चीज़ें पड़ी रहती है, एंड मेरी मम्मी हमेशा मुझे एडवाइस करती है बैग में भी तुम लेके जाओ. ऑल्सो बिकॉज आई स्किप अ लॉट ऑफ मील्स. आई नो इट्स बैड, बट समटाइम्स हो जाता है एंड उसके बाद मुझे बहुत स्टमक एक होता है, तो ये लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. मेरे पास एक और दवाई होगी, हाँ, मेफ्टल. इसके बिना तो लाइफ इज अधूरा. नेक्स्ट आई हैव अ बोरिंग ओल्ड सैनिटाइजर. ओके, सो इसके अंदर ना यहाँ पे एक ऐसी जिप है. कैन यू सी? ये इधर मैं कुछ भी नहीं रखती बिकॉज आई एम वन ऑफ, ओ इसके अंदर टैग्स वगैरह भी है, मुझे देखो पता ही नहीं था, मैंने इसको कभी खोला ही नहीं है. आई एम वन ऑफ दोज पीपल जिसको ऐसे जिप वगैरह खोलना पसंद नहीं है. मैं सब कुछ ऐसे ओपन पॉकेट में रखती हूँ. मे बी आई शुड जस्ट एम्प्टी आउट दिस साइड. ओके, आई डोंट कीप पाउचेज एंड स्टफ इन माई बैग बिकॉज बैग के अंदर बैग इज अ कॉन्सेप्ट आई डोंट अंडरस्टैंड. नेक्स्ट आई हैव द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग यू गाइज, समर एसेंशियल, एवरी पर्सन एसेंशियल है ये. दिस इज द हाइलुरोनिक सनस्क्रीन स्टिक बाय द टर्माको. दिस इज लाइक माई बेस्ट फ्रेंड, माई लिटल गाय, माई होमी. ये ऐसे स्टिक फॉर्म में आता है एंड इसको आप लिटरली ऐसे लगाना पड़ता है. इससे मेकअप थोड़ा सा भी नहीं निकलता. कैन यू गाइस सी दिस? आई लव दिस स्टफ सो मच एंड आई थिंक दिस इज द बेस्ट सनस्क्रीन स्टिक दैट आई हैव यूज्ड सो फार. ओके, नेक्स्ट थिंग आई हैव इज अ दिस. नाउ दिस आई जस्ट वेयर ऐसे अपने हैंड में, एंड बहुत लोगों ने पूछा था कि क्या ये आपका ब्रेसलेट है. दिस इज एक्चुअली अ हेयर टाई दैट आई गॉट फ्रॉम H&M. ठीक है, मैंने H&M से ना ऐसे चार का हेयर टाई का सेट मंगवाया था. दिस वर एक्सपेंसिव दो, लाइक अ सेट ऑफ फोर फॉर लाइक 300 और समथिंग. आई एम जस्ट लाइक इतना महंगा हेयर टाई. एनी वे, ओके, आई हैव लिप प्रोडक्ट्स. दिस सीम्स लाइक द एंड ऑफ द वीडियो, बट या आई जस्ट चोज द रैंडम. खाना फर्स्ट, आई डोंट नो मेरे क्या हो गया, मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा. फर्स्ट इज अ लिप बाम. दिस इज अ रैंडम एक्वालॉजिका लिप बाम. दिस आई गॉट फ्रॉम नायका एंड ये मैंने अपने बैग के लिए लिया था. इट इज़ प्रिटी गुड लाइक डे टू डे एंड इधर उधर जाने के लिए बहुत सही लिप बाम है. वेरी वेरी अफोर्डेबल एज वेल, वर्क्स ग्रेट. सो दिस इज द लिप बाम दैट आई हैव. एंड द टू लिप प्रोडक्ट्स आई हैव इज दिस रेड ब्यूटी का लिपस्टिक. नाउ लिपस्टिक कीप्स ऑन चेंजिंग एंड कभी कभार आई कैरी 2-3 लिपस्टिक्स, बट दिस हैज बीन लाइक माई गो टू. दिस इज रेड ब्यूटी का लिपस्टिक इन द शेड फियरलेस. आई टैग दिस इफ आई फाइंड दिस. एंड देन आई हैव अ छोटू सा ग्लॉस. दिस इज फेंटी का ग्लॉस बॉम इन द शेड ग्लो. या दिस आई गॉट अ लॉन्ग टाइम अगो एंड इट्स वेरी प्रिटी. आई एम जस्ट चेकिंग अगर मेरे टीथ पर लिपस्टिक लगा कि नहीं. नहीं लगा. डूड आई एम जस्ट लाइक स्टेयरिंग एट माई सेल्फ. आई लुक सो नाइस टुडे. सॉरी फॉर बींग सो वेन, बट या समटाइम्स यू जस्ट वॉन्ट टू अप्रिशिएट योर सेल्फ. आई हैव सो मच एनर्जी राइट नाउ बिकॉज इट्स द मॉर्निंग. आई एम इन अ गुड मूड. आई हैड अ गुड स्लीप. आई हैड गुड कॉफी. सो यू नो आई एम जस्ट लाइक टॉकिंग सो मच इन दिस वीडियो. आई एम सो सॉरी. नेक्स्ट आई हैव अ पैंटी लाइनर. Everyone needs this. I do have my app, so generally मुझे पता होता है कि मेरा पीरियड कब आने वाला है, बट पैंटी लाइनर तो मैं हमेशा लेके चलती हूँ बिकॉज आई एम ऑल्सो वेरी पैरानॉइड. सो दीज आर आई ड्रॉप्स बाय लेंस कार्ड, द एक्वा ड्रॉप. माई आईज हैव बिन सो ड्राई, स्पेशली अगर आप लेंसेज लगाते हो, इतनी ड्राई हो जाती है. मुझे ना अभी भी बड़ा
डिस्कम्फर्ट होता है लेंस लगा के. लाइक आई डोंट फाइंड लेंसेज टू कम्फर्टेबल. आई एम प्लानिंग टू गेट लेजिक समटाइम दिस ईयर, लेट सी. बट ये जो ड्रॉप्स है ना, दे कम इन सो हैंडी जब आपके आईज बिल्कुल ड्राई हो जाते हैं, इवन इफ यू आर नॉट वेयरिंग लेंसेज. आई वॉज जस्ट चेकिंग इसका एक्सपायरी कब है. मुझे लगा ये एक्सपायर हो गया है. डोंट वरी, आई एम नॉट यूजिंग एक्सपायर्ड आई ड्रॉप्स. नेक्स्ट आई हैव माई एयरपॉड्स आर फिल्थी अंदर से. नॉट लाइक द एक्चुअल एयरपॉड्स बट लाइक द केस. आई डोंट इवन नो हाउ टू क्लीन दिस. लाइक मैंने बहुत कोशिश किया, नाउ आई हैव जस्ट गिवन अप एंड मैं इसको किसी के सामने खोलना नहीं चाहती क्योंकि आई एम जस्ट अ बिट एम्बैरेस्ड. माई एयरपॉड्स आर सुपर क्लीन दो. लाइक जो एक्चुअल है हमारे वो काफ़ी क्लीन है. बाय द वे ये जो केस है ये मैंने बहुत साल पहले हाँ तभी जब मुझे ये मिला था तब मैंने शीन से मंगवाया था ये. सो ये अभी इंडिया में अवेलेबल नहीं है बट इसका केस इतना सॉलिड निकला. इसको मैं काफ़ी बार गिरा चुकी हूँ बट इसमें कोई क्रैक भी नहीं आया टच वुड. सो आई डोंट प्लान ऑन चेंजिंग दिस. आई हैव मनी. ओ आई हैव माय अदर फेवरेट हुप्स. यू गाइस नो आई बीन लाइक वेयरिंग हुप्स सो मच. दीज वंस आर फ्रॉम ज़ारा एंड ये मेरे एक और फेवरेट हुप्स है एंड दिस इज़ फ्रॉम एलीट जूल्स ऑन इंस्टाग्राम. आई लव दैट ज्वेलरी सो मच. सो ये भी मेरे पास ऐसे पड़ा रहता है. आई एम श्योर कि मेरे दूसरे बैग में और भी उनका कोई सामान पड़ा होगा. ओ देन आई हैव दिस. What is this? This is a body lotion that I got from Taj का जो bathroom है वहाँ से मैंने लिया था. It smells like a hotel bathroom. Let me use some because why not? And I hope nobody shames me for taking these from the bathrooms. I did pay a lot of money for the rooms. Then another essential is this. So these are blotting papers from Miniso. This is what it looks like. Now ये Miniso वाले आपको लेने की ज़रूरत नहीं है. बहुत different companies के मिलते हैं. मैं tag कर दूंगी. मुझे जो भी products मिलेंगे ना मैं सारे tag कर दूंगी तो आप checkout कर सकते हो उनको. And I'm surprised that not a lot of people talk about this and people always talk about carrying compacts and stuff. I'm not one of those people who like to redo their makeup once they are out. Foundation चला गया तो चला गया. अब मैं वापस touch up नहीं कर सकती. And oily या फिर sweaty face पे compact लगाना is gross. So you have to use something like this so that you can just टेक इट आउट. लेट मी शो यू एक्चुअली. एंड ऐसे करके आप इसको सारा कर देते हो एंड सी ऐसे ऑयल निकल जाता है. एंड इसके ऊपर अगर आप कॉम्पैक्ट लगाना चाहते हो आप लगा सकते हो. आई जस्ट लेट इट बी लाइक दैट एंड इट लुक्स नाइस. एंड द लास्ट थिंग हियर इज माई वॉलेट. दिस इज नॉट अ वॉलेट एक्चुअली, दिस इज अ कार्ड होल्डर. आई डोंट लाइक कैरिंग वॉलेट्स. लाइक दोज आर सो चंकी, इतने भारी होते हैं एंड फॉर वॉट. दिस इज फ्रॉम एक्सेसराइज एंड आई थिंक ये मेरी सिस्टर ने मुझे खरीद के दिया था. तभी इसकी बहुत बैंड बच गई है. बट आई हैव सो मच इमोशनल अटैचमेंट टू एनी थिंग एंड एवरी थिंग माई सिस्टर हैज गिवन मी. इट्स वर्किंग फाइन. कौन देख रहा है इसे अंदर का. मेरा एक ही कार्ड है एंड यहाँ पे मेरा एक आधार कार्ड है. मैं सिर्फ दो चीज़ें लेके जाती हूँ. हाँ इसमें लिटरली दो चीज़ें ही है. एंड आई लाइक दिस बिकॉज यू नो यू कैन जस्ट कैरी एवरीथिंग. थोड़ा बहुत अगर कैश भी चाहिए होगा आप इधर डाल सकते हो. एंड या आई डोंट नो वेर यू कैन फाइंड दिस बट आई विल टैग एनी अदर कार्ड होल्डर आई कैन फाइंड. ओके लास्ट थिंग, दिस इज समथिंग दैट आई विल समटाइम्स कैरी, लाइक वेरी रेयरली बट आई मे कैरी दिस. अगर मैं कोई बहुत ही ऐसे स्पेशल चीज़ के लिए जा रही हूँ एंड दैट इज अ परफ्यूम. दिस इज द Versace ब्राइट क्रिस्टल परफ्यूम. वेरी वेरी फ्लोरल. एक्चुअली आई डोंट लाइक द फ्रेग्रेंस दैट मच. इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करने के बाद मैंने रियलाइज़ किया कि मुझे इतने भी फ्लोरल चीज़ें नहीं पसंद. थोड़े उसमें डिफरेंट नोट्स होने चाहिए. एनी वे वॉट आई हेट अबाउट दिस परफ्यूम इज दैट दिस लास्ट ऑन माई बॉडी फॉर लाइक लिटरली 20 मिनट्स मैक्स. एंड उसके बाद इसका कोई अफेक्ट ही नहीं रहता. एंड आई हैव नोटिस दिस लाइक मेरे बॉडी पे ना बहुत ऐसे परफ्यूम्स टिकते ही नहीं है. बहुत कम परफ्यूम्स है जिसका थोड़ा लॉन्ग लास्टिंग ऐसे फ्रेग्रेंस रहता है मेरे पे. एंड दिस मेड मी रियलाइज दैट यू शुड नॉट बाय परफ्यूम्स ऑनलाइन अनलेस यू हैव ट्राइड देम इन द स्टोर. And these days what I do is I go, I ask them to spray it on my wrist and here and then main mall mein ghoomti hu and uske baad I just test it out before I splurge on a perfume because this has happened to me 2-3 times now that I bought it and then it has not lasted on me and then it's just like such a big waste of money. I'm almost done with this now. I just want to like finish this. I emptied my bag with you guys. Dekho kitna aisa chapta ho gaya na waise. I really like the vibes of this bag and that is a very important thing. You should have good vibes. Oh, I also keep my crystal black obsidian but wo kho gaya and I have been very anxious ki wo kho gaya hai and I'm just like wo kaha chala gaya hai. Main hamesha wo rakhti hu apne bag mein. That's the only thing that is missing from this bag. But yeah, that is it. I hope you guys enjoyed this little what's in my bag video and yeah, thank you so much for watching this video. Subscribe before you leave and I'll see you guys in my next one. Bye-bye.